ये कोई ऐसी वैसी खीर नहीं, आपके सेहत के खजाने की चाबी है। सर्दी में सुबह सुबह 4 दिन इसे खा लो, तंदुरुस्ती भरपूर मिलेगी। अगर आप बार बार बीमार पड़ते हैं, इम्यूनिटी वीक है, जुकाम खांसी होते रहते हैं, हड्डियों में दर्द हो, जोड़ों में दर्द हो या फिर खून की कमी हो, तब तो आपको इसे बस 1 कटोरी ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा ताकतवर रेसिपी है कि बच्चे से लेकर के 80 साल के बुजुर्ग तक तंदुरुस्त हो जाएंगे। मुझे तो जब भी जुकाम या खांसी होते हैं, मैं डॉक्टर की दवाई की जगह पर इसे ही खा लेती हूँ, क्योंकि इसका मिठाई जैसा स्वाद कटोरियाँ चाट चाट कर खाने पर मजबूर कर देता है। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, ईट यम्मी पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में 1 टेबल स्पून देसी घी डालेंगे और अच्छे से इसे गर्म कर लेंगे। फिर इसके बाद इसमें हम डालेंगे ये 2 टेबल स्पून बेसन। अब क्योंकि बेसन चना दाल का बना होता है, तो इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इस तरह से अगर आप इसको बनाकर अपनी डाइट में शामिल करेंगे तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। हमें यहाँ पर बेसन को घी में मिलाकर अच्छे से धीमे आंच पर इसकी भुनाई करनी है। क्योंकि बेसन कम है तो जल्दी से ये भुन जाएगा, सिर्फ 2 से 3 मिनट लगेंगे। हमें बस इसको अच्छे से चलाते रहना है और इसका कलर चेंज होने तक और इसमें से खुशबू आने तक हम इसको भून लेंगे। फिर क्योंकि ये रेसिपी हमारी सेहत के लिए बन रही है, तो इसमें हम ये 1/4 टीस्पून हल्दी का पाउडर डाल देंगे, क्योंकि ये किसी सेहत के खजाने से कम नहीं है। बेसन के साथ इसे अच्छे से मिला लेंगे और आधे मिनट के लिए इसको हम और भून लेंगे। फिर इसके बाद हम लेंगे दूध। तो ये 500 ml दूध हमें इसमें ऐड करना है। तो 1 कप मैंने इसमें डाल दिया है। पहले अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और फिर इसके बाद 1 कप दूध इसमें हम और डाल देंगे। दूध आप चाहें तो लो फैट भी ले सकते हैं, मलाई निकाला हुआ भी ले सकते हैं, या फिर फुल फैट मिल्क भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये रेसिपी जितनी हेल्दी बनने वाली है, उतनी ही ये आसानी से बन भी जाती है। आप फटाफट से सुबह सुबह इसे बना सकते हैं और ज़्यादा नहीं, सर्दी में सिर्फ 3 से 4 बार भी अगर आप इसको खा लेंगे तो बीमारियां दूर और तंदुरुस्ती भरपूर मिलेगी। अब इसके लिए दूसरी तरफ हम एक और काम कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक खलबत्ता लिया है और इसमें हम डालेंगे 5 से 6 काली मिर्च के दाने और इनको फ्रेशली क्रश करेंगे। यहाँ पर आप पहले से कुटा हुआ या पिसा हुआ काली मिर्च का पाउडर ऐड ना करें। फ्रेश काली मिर्च को इस तरह से कूट कर इसमें डालें, जिससे कि ये हमारे गले के लिए, हमारी सेहत के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो पहले मैंने, आप देखिए, इस तरह से काली मिर्च को क्रश कर लिया है। अब क्या करेंगे कि इसमें हम डालेंगे बादाम, जो कि मल्टीविटामिन की तरह काम करते हैं। तो 8 से 10 बादाम मैंने लिए हैं। इनको काली मिर्च के साथ ही हम डाल देंगे और इन्हें भी क्रश कर लेंगे। अब ये जो बादाम के टुकड़े हैं, जब खाते टाइम मुंह में आएंगे तो बहुत ही अच्छे लगेंगे। मैंने इन्हें इस तरह से क्रश करके लिया है। आप चाहें तो इसका पाउडर बनाकर भी डाल सकते हैं। अब इनको हम सीधा ही कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे। अब जैसे जैसे दूध गर्म होगा, वैसे वैसे बेसन इसमें फूलेगा और इसमें थिकनेस आती जाएगी। तो बस इसको हम अच्छे से गर्म होने देते हैं और आगे देखते हैं कि आखिर इस रेसिपी का असली हीरो कौन है। तो ये आप देखिए, ये है वो छुपा रुस्तम, जिसको कि हम जानते नहीं हैं, लेकिन इसके फ़ायदे अगर हम जान जाएंगे तो कभी छोड़ेंगे नहीं। यहाँ पर मैंने ये जो चीज़ ली है, आप देख रहे हैं, जेल जैसा लग रहा है, लाल जैसे कि सब्जा होता है वैसा ये दिख रहा है। ये एक ऐसा सस्ता सेहत का खजाना होता है जिसके फ़ायदे आप सुनते सुनते थक जाएंगे और मैं गिनाते गिनाते थक जाऊंगी। इनकी जो तासीर होती है वो बहुत ज़्यादा गर्म होती है, तो सर्दियों में इन्हें खाना बहुत ही अच्छा रहता है। इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है, ये हमारी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं और ढेर सारे विटामिन्स और मिनरल्स इसमें पाए जाते हैं। अब जितने इसके फ़ायदे हैं, उतने ही अलग अलग जगहों पर इसको अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। आप देखिए, ये कुछ इस तरह के ब्राउनिश रेड कलर के सीड्स होते हैं। इंग्लिश में इन्हें गार्डन क्रेस सीड्स कहा जाता है, बाकी इन्हें असारिया भी कहते हैं, हालो भी कहते हैं, अलीव सीड्स या हलीम सीड्स भी इन्हें कहा जाता है। मैंने यहाँ पर बस ये 2 टेबलस्पून हलीम सीड्स को 1 कप पानी में भिगो कर लिया है और भीगने के बाद ये कुछ इस तरह से फूल जाते हैं और इनका टेक्सचर कुछ इस तरह का जेल नुमा हो जाता है। हमें इसे कम से कम 3 घंटों के लिए पानी में भिगोने के बाद इस्तेमाल करना है। अगर आप सुबह सुबह इसे बनाना चाहते हैं तो रात में ही इसको भिगो कर रख दीजिए और इसके फिर सुबह सुबह फ़ायदे उठाइए। अब जब दूध अच्छे से उबलने लगेगा तो इस खोलते हुए दूध में हम ये भीगे हुए ऑलिव सीड्स डाल देंगे और अच्छे से इन्हें मिला लेंगे।
आप चाहें तो इसको ड्रिंक की तरह भी बनाकर पी सकते हैं। ऑलिव सीड्स का दूध आप पी सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको खीर की तरह या एक शीरा की तरह बना रही हूँ। तो इसको डालने के बाद तकरीबन 5 मिनट के लिए हम इसे अच्छे से पका लेंगे। फिर इसमें फ़ायदों को डबल करने के लिए हम डालेंगे कुछ स्पेशल मसाले। तो आप देखिए, ये मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून अदरक का पाउडर, जिसे सौंठ का पाउडर भी कहा जाता है। ये हम डाल देंगे और इसी के साथ साथ हाफ़ टी स्पून मैंने ली है सफ़ेद मिर्च का पाउडर। ये दखनी मिर्च भी कहलाती है। हमारी आंखों के लिए ये बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। वैसे तो हमने इसमें फ्रेश काली मिर्च को कूट कर भी ऐड किया है, लेकिन ये भी डाल देंगे और इसके भी फ़ायदे ले लेंगे। फिर फ्लेवर के लिए हाफ़ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर डाल देंगे और अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। ये सभी मसाले एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं और दूध के साथ इन्हें अपनी डाइट में शामिल करने पर सेहत तंदुरुस्त रहती है। फिर इसके बाद आप देखिए, एक और ऐसा मसाला है जिसका फ्लेवर और उसकी खुशबू इतनी ज़्यादा है जितने इसके फ़ायदे हैं। ये नटमेग है, जिसे इंग्लिश में जायफल कहा जाता है। इसको भी हम इसमें थोड़ा सा घिस कर डालेंगे। आप चाहें तो चुटकी भर इसका पाउडर बनाकर भी डाल सकते हैं। कभी भी जुकाम खांसी हो जाए या फिर इम्यूनिटी वीक होने की वजह से आपको कमज़ोरी सी महसूस हो, तो बस आप इसे बनाकर खा लीजिए। सुबह सुबह इसे अगर अपनी डाइट में लेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे, लेकिन आप इसे मीठे के तौर पर भी खा सकते हैं और इसके फ़ायदे पा सकते हैं। आप देखिए, जैसे जैसे ये पक रहा है वैसे वैसे इसमें थिकनेस आती जा रही है, क्योंकि इसमें हमने बेसन ऐड किया है और बेसन से एक तो इसमें थिकनेस भी आती है, साथ ही साथ इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसमें हमें मीठा ऐड करना है, तो उसके आपके पास ढेर सारे ऑप्शंस हैं। अगर आपको चीनी से कोई परेशानी नहीं है तो आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें चीनी डाल सकते हैं और इसको मीठा कर सकते हैं, या फिर इसमें आप मिश्री डाल सकते हैं। अगर आपको शुगर फ्री इसे बनाना हो तो शुगर फ्री सब्सटीट्यूट आप इसमें डाल सकते हैं, या फिर एक और मैंने तरीका इसको बनाने का बताया है, आप वो देख सकते हैं और एकदम शुगर फ्री इसको नेचुरल तरीके से बना सकते हैं। मैं इसे मीठा करने के लिए इसमें गुड़ ऐड कर रही हूँ। तो आप देखिए, मैंने तकरीबन 2 टेबलस्पून गुड़ को छोटे टुकड़ों में कट करके लिया है और गुड़ डालते टाइम हम गैस की आंच को बंद करेंगे और इसको हल्का सा ठंडा करने के बाद डालेंगे, ताकि ये जो हमारी खीर है इसमें दूध फटेगा नहीं और अच्छे से गुड़ इसमें मेल्ट हो जाएगा। तो बस ये कुछ इस तरह से हमारी 100 से भी ज़्यादा फ़ायदों वाली बेसन और ऑलिव सीड्स की खीर बनकर के तैयार है। अब इसे सर्दी के मौसम में हम एकदम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसे हमें सिर्फ सर्दियों में ही खाना है और एक सप्ताह में बस 3 दिन ही इसे खाएं और तंदुरुस्त हो जाएं। तो आप अपने बच्चों के लिए, अपने बड़े बुजुर्गों के लिए इसे बनाइए, खाइए और अपने परिवार को तंदुरुस्त बनाइए। और फिर उसके बाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। सभी के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल ईट यम्मिशस को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें, ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसे ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। टिल देन एंजॉय दिस बेसन हलीम की खीर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग ईट यम्मिशस।